जिन लोगों को नजला साल के साल रहता है, 12 के 12 रहता है, छींकें आती हैं, नाक बहता है, सर में दर्द, सीने में दर्द, बुखार सा रहना, हाथ पैर में दर्द रहता है, हाथ पैर काम करने को दिल नहीं करता, बेहतरीन नुस्खा बतला रहा हूं नजले का। जिनके सीने पे बलगम जम रहा है वो भी लें, जिनको छींक आ रही है वो भी लें, जिनको नजला हो रहा है वो भी लें। नोट कर लें, माजून उस्ते खद्दूस, इसको इत्रीफल उस्ते खद्दूस भी बोलते हैं। इत्रीफल उस्ते खद्दूस का एक डब्बा और जोशीना की एक बोतल। जोशीना को 1 कप चाय की तरह पानी पकाएंगे और उसमें 2 ढक्कन डालेंगे और 1 चम्मच दवाई खाएंगे और वो पानी पी लेंगे। हमेशा हमेशा के लिए नजला खत्म हो जाएगा, सर का दर्द खत्म हो जाएगा, सीने की परेशानियां खत्म हो जाएंगी, बुखार जैसी हालत खत्म हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आप इसको मंगाएं, हमदर्द दवाखाने से जाके ले लें। और दुआओं में याद रखना, पेज को ज्यादा फॉलो करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, दुआओं में खास करके याद रखना। शुक्रिया।